ਲਈ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਪਿੰਡ ਸਰੌਦ ਵਿਖੇ ਜਿੱਥੇ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਸੜਕ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵਿਵਾਦ ਚੱਲਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਹ ਵਿਵਾਦ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੱਲੋਂ ਤੇ ਖਾਸ ਕਰ ਸਰਕਾਰੀ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਬਣਨ ਵਾਲੀ ਸੜਕ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਹਲਕਾ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਹਲਕਾ ਮਰੇਲਕੋਟਲਾ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਕੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਹਲਕਾ ਅਮਰਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੋਈ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਹਲਕਾ ਪਹਿਲ ਨੂੰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਸ ਸੜਕ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ 18 ਫੁੱਟੀ ਕਰਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਦਾਅਵੇ ਤੇ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੂਰ ਪੈਂਦਾ ਉਦੋਂ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜਦੋਂ ਇਸ ਜਿਹੜੀ ਸੜਕ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਮਹਿਜ਼ 10 ਫੁੱਟੀ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਇਲਾਕਾ ਨਿਵਾਸੀ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਹੈ ਜਾਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨਿਕ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਨਾ ਖੁਸ਼ ਨਜ਼ਰ ਆਏ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵਾਅਦਾ ਖਿਲਾਫੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਡਟਣ ਦਾ ਉਹ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਇੱਥੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਇਲਾਕਾ ਨਿਵਾਸੀ ਪਿੰਡ ਵਾਸੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਖਬਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਖ ਵੱਖ ਹੋਰ ਸਾਧਨਾਂ ਰਾਹੀਂ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ 10 ਫੁੱਟੀ ਸੜਕ ਹੈ ਇਹਨੂੰ 18 ਫੁੱਟੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਪਿਛਲੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜਾ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਹਲਕਾ ਮਰੇਲਕੋਟਲਾ ਪੈਂਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ 18 ਫੁੱਟੀ ਸੜਕ ਹੈ ਕਿ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਜਿੱਥੇ ਪਹਿਲ ਦਾ ਏਰੀਆ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਉੱਥੇ ਵੀ 18 ਫੁੱਟੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਅਮਰਗੜ੍ਹ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਏਰੀਆ ਬਚਦਾ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ 10 ਫੁੱਟੀ ਹੈ ਅਤੇ ਫਿਰ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਸੜਕ ਨੂੰ 10 ਫੁੱਟੀ ਹੀ ਦੁਬਾਰੇ ਨਵੀਂ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਪਿੰਡ ਵਾਸੀਆਂ 'ਚ ਰੋਸ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਇਸ ਨੂੰ 18 ਫੁੱਟੀ ਕਰਵਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਜਿੱਥੇ ਪੂਰਾ ਪਿੰਡ ਅਤੇ ਇਲਾਕਾ ਨਿਵਾਸੀ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਰੋਸ ਜ਼ਾਹਰ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਸੰਯੁਕਤ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕੌਮੀ ਵਰਕਿੰਗ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਜਥੇਦਾਰ ਗੁਰਜੀਵਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਰੌਦ ਉਹ ਹਾਜ਼ਰ ਨੇ ਇੱਥੇ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮਸਲਾ ਕੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਇਹਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ। ਜਥੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਅਸਲ 'ਚ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਵੀ ਸਾਡਾ ਦੁਖਾਂਤ ਕਹਿ ਲਓ, ਸਾਡੀ ਮਾੜੀ ਕਿਸਮਤ ਕਹਿ ਲਓ, ਇਹ ਸੜਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮਲੇਰਕੋਟਲੇ ਤੋਂ ਪੈਲ ਨੂੰ ਵਾਇਆ ਅਮਰਗੜ੍ਹ ਤਿੰਨ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਹਲਕਿਆਂ ਨੂੰ ਜੋੜਦੀ ਹੈ। ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਮਲੇਰਕੋਟਲਾ ਇੱਕ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ, ਪੈਲ ਵੀ ਇੱਕ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਇਹਦੀ ਭੂਗੋਲਿਕ ਪੱਖ ਤੋਂ ਮਹੱਤਤਾ ਹੈ ਇਸ ਸੜਕ ਦੀ, ਪਰ ਦੁੱਖ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਵੀ ਇਹ ਮਲੇਰਕੋਟਲੇ ਦੀ ਹੱਦ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਅੱਗੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਹਲਕਾ ਪੈਲ ਦੇ ਅੰਦਰ 18 ਫੁੱਟ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਮੁਕੰਮਲ ਹੈ। ਕੋਈ 2 ਤੋਂ 2.5 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਖਵਾ ਹੈ ਉਹ ਹਲਕਾ ਅਮਰਗੜ੍ਹ ਦਾ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਨਗਰ ਮੜਿਆਲਾ ਤੋਂ ਸਰੌਦ ਦੀ ਹੱਦ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਬਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਲਈ ਇਹਨੂੰ 18 ਫੁੱਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਹੈ ਹਲਕਾ ਵਿਧਾਇਕ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਕੀਤਾ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆਪਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਹੋਈ, ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਨਗਰ ਆਏ ਸੀ ਅਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਤੁਰੀ ਫਿਰਦੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਵਾਰ ਵਾਰ ਵੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜੀ ਅਸੀਂ ਪਾ ਕੇ ਭੇਜਤੀ, ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਇਹਦਾ ਨਿਰਮਾਣ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਇਹ 18 ਫੁੱਟ ਹੋਊਗਾ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਵੀ ਇਹ 18 ਫੁੱਟ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਉਹੀ 10 ਫੁੱਟ ਦੇ ਨਿਰਮਾਣ ਅਧੀਨ ਹੈ। ਇਸ ਇਹਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕੋਈ 8-1 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਇਲਾਕਾ ਨਿਵਾਸੀਆਂ ਨੇ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਉਸ ਦਿਨ ਸੰਕੇਤਕ ਰੂਪ 'ਚ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਅੱਜ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹੋਂ ਇੱਕ ਆ ਤੁਸੀਂ ਦਿਖਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕੈਮਰੇ 'ਤੇ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦਸਤਾਵੇਜ਼ ਹੈ ਸਰਕਾਰੀ, ਇਹ ਦਸਤਾਵੇਜ਼ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਆਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਪਾ ਕੇ ਭੇਜਤੀ ਜੀ ਮੁੜ ਕੇ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕੀ। ਹੁਣ ਦੱਸਣ ਜੀ ਪਾਸ ਕਿਹਨੇ ਕਰਾਉਣੀ ਹੈ? 2.5 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦਾ ਟੋਟਾ ਬਚਦਾ, ਚੜ੍ਹਦੇ ਲਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲੂ ਵੀ ਇੱਧਰ ਵੀ ਬਣੀ ਹੋਵੇ ਇੱਧਰ ਵੀ ਬਣੀ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਵਿੱਚੋਂ 2.5 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਰਹਿ ਜੇ। ਜਥੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਵੇਂ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਪੱਤਰਕਾਰ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਬੁਲੰਦ ਕਰਨ ਦਾ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਹੁਣ ਅਗਰ ਇਹ 10 ਫੁੱਟੀ ਸੜਕ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਵੀ ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਮਤਲਬ ਅਗਰ ਇਹੀ 10 ਫੁੱਟੀ ਸੜਕ ਹੀ ਬਣਨੀ ਜਾਰੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, 18 ਫੁੱਟੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ
हल्के की नुमाइंदगी करने वाले लीडर ने उन्होंने ये कहा भी असी जी आपदे वालों भेजती सी पर अगों पास होकर नहीं आई हूँ अगों पास करवानी भी उन्होंने जिम्मेवारी बनती है हूँ इसलिए तुम अगे लिए रूपरेखा की उलीक रहे हो पहला तो जी नुमाइंदियां ने नहीं कहा चुने हुए नुमाइंदियां ने नहीं कहा भी ये पास नहीं हुई उन्होंने तो यह कहा कि भी जदों निर्माण शुरू होया 18 फुटी का हो असी अपना काम करता यह अधिकारियों ने उन्होंने मैनू ये जो मेरे को दस्तावेज है मैं ये भी लैके आया मैं चंडीगढ़ भी जाके आया वो कहें जी इस वक्त ये चेयरमैन के टेबल तक तो चली गई हुण उत्थे जाके पता नहीं तो टायर पेंचर हो गए थे पता नहीं किसी ने खिच खुच ली उत्थे रुक भी किते ना किते जथेदार जी ये भी नहीं लगता भी जिहड़े सरकारी दावे ते वादे ने उन्हां दी जिहड़ी ये अधिकारी ने फूक कढ़दे ने क्योंकि जिहड़े सरकारी नुमाइंदे ने वह अपने पिंडां जाके प्रचार करदे ने भी जदों इहदा निर्माण होया तां 18 फुटी शुरू होगा ते जदके जिहड़े प्रशासनिक अधिकारी ने वह कहिंदे भी इह तां हजे पास ही नहीं होई हाँ प्रशासनिक अधिकारी ये कहिंदे ने भी पास भेजी सी जी भी उन्होंने भजवाती सी पर पास नहीं हुई सानू जिहड़ी मौके की हिदायत है वो यही है भी तुसीं इहदा हाले 10 फुट काम शुरू करो जदों पास हो के आ गई फिर उन्होंने वेखांगे तुसीं देखो साडा किड्डा वड्डा दुखांत है पहला 10-10 साल सरकारां दा आनंद माणिया इन्हां लोगों तो वोटां लैके 2-2 बार लोग विधायक बने वह भी इत्थों दी लंघते ने उन्होंने नहीं सुनिया हुण 5 साल इन्हां नूं हो गए वादा करके निर्माण कार्ज 18 दे शुरू होणगे आ 10 तुहाडे सामने है असा हुण ना तो विधायक साहब की टीम ना उन्हां दा कोई नुमाइंदा ना कोई होर वो आगू जिहड़े लोगों तो वोटां लैण खां वेले तां आ जांदे ने हुण इस दुख की घड़ी च असीं रौला पाया नगर वालिआं ने इकट्ठे होकर आले दुआले दे नगर भी आए असीं इत्थे प्रोटेस्ट किया संकेतक रूप च असीं गुहार लाई उस तों बाद भी साडे नाल किसी ने गल करन की कोशिश नहीं की भाई भाई तुहाडा दुख की है तुसीं क्यों रौला पाउंदे इक होर सुणो ये तो है ही है एक मैं थोनों उदाहरण दिना जी हूँ थोनों अज के युग कित भी नहीं मिलनी अपने इलाके आडे ना ना साढ़े नगर तो सरौत तो लुधियाना रोड न एक 3 किलोमीटर लंबा कच्चा रस्ता बड़ा इनू सड़क बनाने का दावा इनू पास होने का दावा भी 5-7 बारी हो चुकया पर कितने है वह मटीरियल कितने चलिया गया वो जोड़ा आखिर जो पास हों टेंडर होंदा है पहला उत्थे उहदी रकम रखी जाती है बजट मुर्गे टेंडर होंदा फिर वो टेंडर बकायदा दिता जाता तो फिर काम शुरू होंदा इत्थे तो सारा कुछ हो गया पता नहीं कित्थे चलेगा मटीरियल जथेदार साहब तुहानू किते इह तां नहीं लगता भी जिहड़ा इह 10 फुटी सड़क बनाउण दा निर्माण है वह हुण शुरू कर दिता गया 18 फुटी वाला कहा जा रहा भी बाद च कीता जाऊ किते उह तां नहीं गल जिस तरह आम तौर पर कहा जाता भी 2-2 वारी टेंडर लगनगे 2-2 वारी कमिशन होणगे लोग दुखी हुंदे ने तां होई जाण उहनां दा सानू की मतलब है देखो गल ये है जी तुसी भी सियाने हो रोज़ थोड़ा लोगों का वाह पैंदा यह होया कदे पहला तो उत्थे कमेटी जी इनू पास करूगी उदे लई बकायदा बजट दे विच रखणगे भी इन्ना पैसा जी आ सड़क लई है इहदी पमैश हो के बकायदा भेजी हुंदी है महकमे वल्लों हुण एक बारी फिर उहदा टेंडर हुंदा फिर काम शुरू हुंदा हुण एक बारी तां उहदा टेंडर हो के काम शुरू हो गया हुण दुबारा किहने करनी है ये तो एवें वाधू ते लारे ने जथेदार साहब तुसीं शुरू च मैनूं दस रहे सीगे कि अगर ये 18 फुटी इहदा शुरू नहीं हुंदा काम तां तुहाडे वल्लों उहदे लई कोई उहनूं बनवाउण दे लई आपदा रोस जाहर करन दे लई तुहाडे तों तुहाडे वल्लों एक संघर्ष आरंभिया जाऊगा उह संघर्ष की है तुहाडे वल्लों आरंभिया जाण वाला हांजी उह संघर्ष इह आ भी देखो साडे कोले इक्को ही तरीका रहि जांदा है भी अगर साडी इह जिहड़ी साडे इलाके दी लोक हित दी गल है साडी वड्डी जरूरत भी है जे उह साडी मंग नहीं मनदे तां असीं आउण वाले 10 दिनां तों बाद असी 10 दिन का समा उन्होंने दिने 10 दिनों तो बाद अगर सानू कोई लिखती आश्वासन या भरोसा नहीं मिलता जा फिर यदा निर्माण कार्य शुरू नहीं होंदा तो असी 3 तरीकू 3 जून 5 बंदे इस इलाके के भुख हड़ताल पर बैठांगे पहला असी संकेतक भुख हड़ताल करांगे 1 दिन की फिर अणमिथे समय की भुख हड़ताल शुरू होगी जे सरकार जिमें अक्सर कर दया होंदिया ने सरकारां नूं परवाह नहीं कोई क्योंकि यही लोगों के टैक्स ते बन के इन्हां तों पत्ते लैंदे इन्हां दे टैक्स दीआं गड्डियां च फिरदे ने इन्हां नूं लताड़दे ने फिर असी मरण वरत ते बैठांगे जां तां असी मिट जांगे जां सड़क बनवावांगे हुण पिछे नहीं हटदे जथेदार गुरजीवन सिंह सरौत वल्लों ये कहा गया
भी जिहड़ी वादा खिलाफी खासकर समय दीआं सरकारां वल्लों वादा खिलाफी की गई है उहनू अगर पूरा नहीं किया जाता तो इन्हां वल्लों जिहड़ा संघर्ष है वह वड्डी पद्धर ते रंभिया जाऊगा। मरन वरत तक बैठण दीआं जिहड़ियां इन्हां वल्लों तैयारियां ने। साढ़े नाल हाजिर ने किसान आगू की शुभ नाम किया जी तुहाडा? नछत्र सिंह जी। सरदार नछत्र सिंह जी, थोड़ा इस मुद्दे नूं लै के की कहना है? साडा तां इन्ना ही मुद्दा जी भी देखो 3 किलोमीटर का टोटा साडा ये 18 फुट मान साहब कह गए थे भी 18 फुट बनायो 18 फुट बना देना सानू कोई इतराज नहीं 18 फुट तो घट के बनाएंगे असं फिर चक्कन वीर जी ने कहा वो आरंभ करा। इस बारे साढ़े नाल किसान आगू होर हाजिर ने, शुभ नाम दस दिओ जी अपना। संघारा सिंह जथेदार जी। जथेदार संघारा सिंह जी, तुसीं इस बारे की कहना चाहुंदे हो? असीं तां जी साडियां बेनतियां ने सरकार नूं मन लैणियां चाहीदियां ने, सानूं दुखी ना करन, साडी 18 फुटी सड़क बननी चाहीदी आ। जे नहीं बणी सानूं जानां दी कोई लोड़ नहीं, असीं भुख हड़ताल ते बैठांगे, साडा चाहे कुछ भी हो जाए असीं सड़क बना के हटांगे। होर भी साढ़े नाल आगू ने जिहड़े किसान यूनियन नाल संबंधित ने सरदार जगतार सिंह जी, उन्हां तों भी पुछदे आ भी उन्हां दे मन च किस तरह का जिहड़ा रोस है ते उह अगे की करना चाहुंदे आ? सत श्री अकाल जी। पहले तो असीं सरकार नूं कुछ दिन पहला भी इत्थों जिहड़ी है एक अपील की सी, जेकर हुण उह अपील नूं अज वाली अपील नूं सुन के सरकार जिहड़ी साडी 10 दिन दे विच इस नूं नहीं सुणदी तां जिवें भी साडे नगर दा अज दा फैसला है भी इत्थे भुख हड़ताल लई 1 दिन वास्ते, उदू बाद मरन वरत दा जो भी होऊगा उह असीं पूर्ण तौर ते इहनां दे नाल आ। जथेबंदियां दे आगू भी सारे नाल ने, पिंड दे नगर दे सारे लोग नाल ने, क्योंकि रस्ता जिहड़ा सारिआं लई है। इह सरकार झूठे वादे साडे नाल करके जो भी अज मुकर रही है असीं उहदे लई जो भी होऊगा उत्थे तक पहुँचांगे। समुचे नगर निवासी ने जिहड़े पिंड सरौद दे ते इलाका निवासी भी उहनां दे नाल जिहड़े शिरकत करदे ने, हुण इक्को ही गल इत्थे हो के निबड़दी है भी जिहड़ी वादा खिलाफी है सरकारां दी, क्योंकि चोणां मौके वड्डे वड्डे जिहड़े वादे ने उह कर ले जांदे ने पर वह अक्सर ही वादे ने जोड़े पूर नहीं चढ़ाए जाते, तो सरकार नू याद कराने के लिए भी उन्होंने वालों पिछलिया जिहड़ियां लोक सभा चोणा ने उन्होंने भी बार बार कहा गया कि 18 फुटी सड़क का ही निर्माण शुरू होगा, पर यह वादा वफा नहीं होया। तो इस वादे नू वफा ना हुंदा देख के जिहड़े पिंड सरौद वासियां ते इलाका वासियां दे सहयोग नाल जिहड़ा इह संघर्ष की आरंभता पिछले दिन ही की गई है, इस संघर्ष नू परवान चढ़ाउण दे लई जिहड़ा समुचा इलाका है जां खासकर पिंड सरौद है वह एकमुठ है। हुण वेखदे आ कि आउण वाला जिहड़ा समय उहदे विच जिहड़ी जिहड़ा प्रशासन है जिहड़ा जिहड़ी सरकार वल्लों की कारवाई हुंदी है, इस सड़क नू 18 फुटी बनण दा जिहड़ा सुभाग है उह कदों प्राप्त हुंदा है ये आने वाला समा दसेगा। मैं अजीत वैब टीवी दे लई सुखजिंदर सिंह झल पिंड सरौद तो सहयोगी मनजिंदर सिंह सरौद दे नाल। सुन ले पुकार बाबा आके एक बार, बाबा सब नू नहीं मार, बाबा रोटी पकन का समा नहीं है, पकाने का समा नहीं, क्योंकि कोविड ना सारा परिवार फस गया। मैं वर्करां नूं बेनती करदा उन्होंने घरे रोटी पहुंचाओ। देश दुनिया दीआं ताज़ा खबरां दे लई हुणे प्ले स्टोर तों डाउनलोड करो पंजाब दी आवाज़ अजीत न्यूज़ ऐप। हुण तुहाडा अपना अजीत हर सोशल मीडिया प्लेटफार्म दे उत्ते उपलब्ध है। फेसबुक दे उत्ते हुणे लाइक ते फॉलो करो अजीत दा ऑफिशियल पेज डेली अजीत, ते हाँ नाल ही दोस्तां नूं पेज लाइक करन दे लई इनवाइट करना ना भुलणा। इन्ना ही नहीं, हिंदी दे विच खबरां वास्ते लाइक ते फॉलो करो साडा फेसबुक पेज अजीत समाचार हिंदी। यूट्यूब दे उत्ते वीडियो खबरां देखण दे लई हुणे सबसक्राइब करो अजीत दा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल अजीत वैब टीवी। तुहाडा अपना अजीत हुण ट्विटर ते इंस्टाग्राम दे उत्ते भी उपलब्ध है। ट्विटर दे उत्ते खबरां दे लई फॉलो करो डेली अजीत ते इंस्टाग्राम दे उत्ते खबरां दे नाल नाल वीडियो देखण दे लई फॉलो करो ब्लू टिक वाला साडा ऑफिशियल चैनल डेली अजीत। इन्ना ही नहीं, अजीत दे वीडियो हुण तुसीं एप्पल टीवी दे उत्ते भी वेख सकदे हो ते नाल ही अजीत अखबार दा डिजिटल एडिशन पढ़न दे लई डाउनलोड करो अजीत ई पेपर ऐप। तुहाडा अपना भरोसेयोग चैनल, तुहाडी अपनी आवाज़, पंजाब दी आवाज़ अजीत।